अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आपके लिए एक और चिकन की बहुत ही खूबसूरत ब्रीड लेकर हाज़िर हुआ हूं। इसके बारे में बात करेंगे। इसका नाम तो आपने थंबनेल पे देख ही लिया होगा, बरन वेल्डर। ये बेसिकली लेयर ब्रीड है और ये हॉलैंड की ब्रीड है। ये लेयर ब्रीड है और ये सालाना तकरीबन 180 से लेकर 200 तक अंडे देती है। इसको डबल पर्पज़ के लिए पाला जाता है, अंडे के लिए भी और गोश्त के लिए भी। तो इसके वेट की बात करें तो ये जो नर होता है ये तकरीबन 3.5 से 3.25 kg वेट होता है इसका, और जो मादा है वो तकरीबन 3.5 से 3 kg वेट होता है उसका। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी ब्रीड है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आएगी, और अगर ये आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। मैं आपके लिए नई से नई ब्रीड लेकर हाज़िर होता रहता हूँ। ये बहुत ही खूबसूरत ब्रीड है माशाल्लाह से। ये लेयर ब्रीड है, सालाना 200 तकरीबन अंडा देती है, 200। ये पाकिस्तान में तो बहुत कम ही है नज़र आती, यहाँ तो ज़्यादा सुसेक्स और आपको ऑस्ट्रेलोप नज़र आएंगी। ये बाहर की कंट्री में ज़्यादातर पाई जाती हैं। इंडिया हो गया, बेसिकली ये टर्की में बहुत ज़्यादा पाली जाती हैं। टर्की इसको बहुत ज़्यादा पाल है। बहुत ही खूबसूरत और आला नस्ल की मुर्गी माशाल्लाह।